तो गर्मी काफी बढ़ चुकी है भाई, और इसीलिए हमारे घर से बिजली जाने की प्रॉब्लम भी शुरू हो गई है। तभी मैंने सोचा चलो बनाते हैं एक टेबल डीसी फैन। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ बोरबीर का पाइप ले लिया और इसे मैं 5 इंची पे कट कर लिया हूँ। हाँ, कुछ इस प्रकार से मैं कट कर लिया। और अब मैं करता क्या हूँ, यहाँ पे मैं पीवीसी शीट ले लेता हूँ और इसे नीचे और ऊपर का मैं एंड कैप बना लेता हूँ। और ऊपर वाले में आप लोग देख सकते हो मैं बीच में यहाँ पे होल कर दिया हूँ, क्योंकि भाई इसमें मुझे स्टैंड लगाना है। और स्टैंड में बनाया हूँ भाई यहाँ पे पहले बोर्ड का पीस का, आप लोग यहाँ पे देख सकते। और अब मैं क्या करता हूँ, चलो इसमें मैं एक डीसी मोटर फिट कर देता हूँ। और आपके पास जो भी डीसी मोटर हो भाई उस वही आपको इसमें फिट करना। और यहाँ पे मैं फिट कर दिया और इस तरह मैं तार यहाँ पे वायरिंग कर दिया हूँ। और मैं इसमें यूज क्या किया हूँ भाई, आप लोग यहाँ पे देखो मैं एक बैटरी की यूज किया हूँ, एक चार्जिंग सॉकेट और मैं यहाँ पे स्विच ऑन ऑफ करने के लिए। और इसे डायग्राम के अनुसार आप लोग फिटिंग कर सकते हो। और आप लोग यहाँ पर देख दो कितना आसानी से हमारे यहाँ बन गया भाई टेबल डीसी फैन। और अब मैं क्या करता हूँ, नीचे मैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं नट लगाए भाई, तो इसे मैं कस देता हूँ। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पे भाई डीसी फैन बनकर तैयार हो चुका है। और चलो मैं इसको इस्तेमाल करके देखता हूँ। और भाई लोग आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितना तेज यहाँ पर हवा चलता है भाई। तो गाइस इसे कोई भी बना सकता है और कभी भी बना सकता है।